guys, this is Jheel and welcome to my channel. So आज मैं Sunday brunch के लिए we have come again to Ambience Mall और Pizza Hut में I'll have brunch with my friend. The corner की सीट मिली है मुझे, वहाँ पे एकदम लाइट नहीं है, तो I had to come outside to record the starting of the vlog. इतनी भीड़ है ना, I hate Sundays and Saturdays to go out, and that's it. एक तो लोग इतना देखते हैं ना, but then I have to get used to this fact because this will happen, right? That's the corner में मेरी seat, which is like such a silly corner. मतलब बेसिकली ये पिज्जा हट का एंड है, दुनिया का नहीं पर पिज्जा हट का एंड है। इतना घटिया कॉर्नर है, यहाँ पे बिल्कुल अच्छी लाइट नहीं है, हमें बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही अपने वीडियो में। हम क्या ऑर्डर कर रहे हैं? I'll show you. ऑर्डर कर रहे हैं हम ऑर्डर कर रहे हैं ये कॉम्बो मील्स है ना, किंग साइज मील। कहाँ है किंग साइज मील? किंग साइज अच्छा, ये पिज्जा हमें मिलेगा एक पिज्जा मीडियम साइज और 2 एपेटाइजर्स, जामुन चीनी जामुन चीनी want to have जामुन चीनी, मुझे लगा चुकंदर का जूस है। एंड यू कैन हैव मसाला मिरिंडा। Say hello. And these are potato wedges और ये इनके साथ की डिप है, कैसी लगती है? बढ़िया। फाइनली यहाँ के डब्बे पे रख लिया मैंने सब कुछ, अब मैं खा सकती हूँ। ये तो वीडियो बनाना इतनी बड़ी डिफिकल्टी है ना लाइफ में। गरम है। उनके टिश्यू पेपर्स कितने बड़े हैं? 4 folds. Let's not waste it. So this is potato wedge. Wow. मुँह जल रहा है मेरा। थोड़ा सा खाती हूँ, रोटी गरम है। बेवरेज दिखाना। ये है गार्लिक ब्रेड और ये है मसाला मिरिंडा और ये है जामुन टी। जैसे तंदूरी पनीर, ये है तंदूरी पनीर पिज्जा। ओके भैया टबास्को साथ ला दो। This is my meal. Wow. और I cannot do without Tabasco sauce in pizza क्योंकि मुझे बहुत स्पाइसी पसंद है, तो मैं टबास्को के बिना नहीं खा सकती, तो मुझे हमेशा टबास्को चाहिए। Yes, this is mine. पता है हमने ये बेवरेज क्यों ऑर्डर किए हैं? क्योंकि हमें कलरफुल बेवरेज चाहिए पर ये जामुन टी नहीं उतनी कलरफुल नहीं है जितनी मेन्यू में दिख रही थी, but that's okay. Let's have something now. Garlic breadsticks. मुझे पसंद ही नहीं आती कभी, पता नहीं क्यों। गार्लिक ब्रेड की सही होती है, लोगों को बहुत पसंद होती है, मुझे सिर्फ पिज्जा ही अच्छा लगता है। मुझे इसमें एक अलग तरीके की स्मेल आती रहती है, पता नहीं क्या होता है। गार्लिक स्मार्ट। जामुन टीनी बहुत सही है, बहुत सही फ्लेवर है इसमें। ये तो मिरिंडा जैसी है। It's time for us to exchange the drinks. तो ऐसा लगा, वैसे अच्छा है, सॉफ्ट है बहुत, लेकिन प्रॉब्लम ये मुझे पसंद नहीं, पर्सनल चॉइस, बस वरना अच्छा है। मुझे डिप्स बहुत पसंद है। I wanna have pizza. यार ये लोग कैसे ये टबास्को नहीं लाया अभी तक, क्योंकि इन्होंने हमारा ऑर्डर लेने में ऑलमोस्ट 1 घंटा लगा दिया। सीटी पे जाना। बचा नोबडी इज कमिंग टू पे अटेंशन। मैं पिज्जा कैसे खाऊंगी अगर इन्होंने मुझे नहीं दिया तो टबास्को? जब मैंने पिज्जा का वीडियो बनाया है, I don't think so. ये है वेज तंदूरी पिज्जा, ये हटाना जरा। थैंक यू। मुझे चिली सॉस दे दी है डॉक्टर आउट करके। आई लाइक टबास्को, ये अलग है। आई डोंट नो करके देखूंगी कैसी है। ढक्कन खोलोगे?
ना मिलजुल के काम हो जाते हैं सारे. So this is how I do it on my own. मर गई मैं तो ये कैसे कहूँगी इतना सारा गिर गया होशियारी में वीडियो बनाने की. Okay guys, I gotta go. Bye bye. हम खा सकते हैं सब कुछ. हाँ. पाँच चलो तुम. मिनट कैसा लगा तुम्हें सर? इसको लग रहा फटाफट वीडियो खत्म करे और पीछे छुपके. चिल्ली सॉस बहुत तेज है. मैं पिज्जा के लेफ्टओवर छोड़ती हूँ. फोन गिर गया और सब रिकॉर्ड हो गया. इसी का लो बजट फिल्म मेकिंग. बहुत मिर्ची है. चिल्ली सॉस की वजह से सब हुआ. टमाटर है ना, ये दे दो मुझे. और चिली चाहिए, स्पाइसी चाहिए और इसको डोमिनोज ही पसंद है. मैं पिज़्ज़ा हट सालों में नहीं जाती. मैं शायद टोटल पूरी लाइफ में 3 बार गई हूँ पिज़्ज़ा हट. ये खा लो, मिर्ची नहीं लगेगी. गार्लिक ब्रेड टू द रेस्क्यू. वो भी खाना है. खत्म हो गया हमारा ऑलमोस्ट. बस एक स्लाइस बचा है पिज़्ज़ा का. ऑल फिनिश्ड. कैसा लगा? ठीक था ना? भूख लगी थी इसलिए सब अच्छा लगा. बट पिज़्ज़ा उतना अच्छा नहीं लगा मुझे ना. इट वाज नॉट दैट हैप्पी. कार्ब मशीन है. तो हमारा बिल आया है 8889. उसमें 2 जनों ने खा लिया और सब खाना खत्म हो गया है. So guys, we are done having our brunch at Pizza Hut and it was fine, right? And that's about it. Now we will go back to shopping and I'll see you guys in the next video. Until then, bye bye.